बनाया है सूजी का हलवा है। देख लो, साथ ही साथ अब इसमें छोले मिलाएंगे। छोले मिला के अच्छी तरीके से खाएंगे और सबको खिलाएंगे। सूजी का हलवा लाइक कमेंट से ज़्यादा शेयर कीजिए। और इस सूजी के हलवे को हम अपनी जो सूखे छोले बनाए हैं उसकी रेसिपी के साथ खाएंगे। आहा, बहुत लाजवाब बना है सूजी का हलवा। लाइक कमेंट्स और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए छोले और हलवे के लिए।